तो हाल ही में ही दिल्ली के रेड फोर्ट के बाहर बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ है, जिसमें अभी तक 8 लोगों की डेथ और बहुत सारे लोग जो है वो इंजर्ड हो गए हैं। अब ये जो ब्लास्ट हुआ है वो रेड फोर्ट मेट्रो स्टेशन के गेट नंबर 1 के बाहर हुआ है और वहां पर एक कार को पार्क किया था जिसमें ये ब्लास्ट हुआ है, और वो कार जो थी वो स्विफ्ट डिजायर थी, ऐसा वहां के एक ऑटो ड्राइवर ने बताया है, जो कि इस ही ब्लास्ट में इंजर्ड हुआ है। अब ये जो ब्लास्ट था वो इतना पावरफुल था कि इससे जो कई मीटर दूर गाड़ियां खड़ी थी और घर थे, उनके शीशे तक जो है वो इस ब्लास्ट के बाद हिल गए थे। अब कुछ आई विटनेस का इस दौरान ये कहना है कि जब ये ब्लास्ट हुआ तो पुलिस जो है वो 30 से 60 मिनट लेट पहुंची। ब्लास्ट होने के बाद यूपी और बहुत सारे एरियाज जो सेंसिटिव हैं उनको रेड अलर्ट कर दिया गया है। बाकी इसके ऊपर जो भी अपडेट्स रहेगी आपको पता चलती रहेगी।